अरे पापा जी देखो आज मुझे क्या मिला। मुझे रास्ते पर इतना तगड़ा मॉन्स्टर ट्रक मिला। वाह यार रड्डू, ये तो बहुत बड़ी खुशखबरी है। वैसे भी तू मॉन्स्टर ट्रक लेने की जिद कर रहा था ना, और देख आज तुझे मॉन्स्टर ट्रक मिल भी गया। अब हमारे पूरे 5,000 रुपए बच गए। हाँ पापा जी, हाँ भाइयों, ये रहा वो बच्चा जो मेरा मॉन्स्टर ट्रक लेकर भागा था। क्या रे साले, तेरी हिम्मत भी कैसे हो गई मेरे भाई का मॉन्स्टर ट्रक चुराने की। अरे यार, मैंने और तुम्हारा मॉन्स्टर ट्रक कब चुराया? मुझे तो ये सड़क पर पड़ा हुआ मिला था। साले तेरी ऐसी की तैसी, तुम मुझसे झूठ बोल रहा है। अब चल ले। अरे बाप रे, आज तो मार डाला। साले तेरी ऐसी की तैसी, जब मेरा